राम राम जी। मैं आपके लिए आज नुस्खा लेके फिर से आई हूँ। नुस्खा ये है, बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं हमारे खांसी आवे, सूखी आवे, कोई कहते हैं बलगमी आ रही है। तो आपने करना क्या है, पंसारी की दुकान पर जाओ और इस तरह की अमलतास ले आओ। ऐसे अमलतास ले आओ, ऐसी अमलतास ले आकर उसका गुद्दा निकाल लो। 250 ग्राम गुद्दा निकाल के 1 गिलास पानी में रात को भिगो दो। भीगने के बाद अच्छी तरह ऐसे मसल के गुद्दे में से रस और छान के और उसमें 250 ग्राम ही खांड मिलानी है। बुरा खांड मिलाओ चाहे कौन सी खांड मिलाओ, उसमें खांड मिला दो। फिर उसको पकानी है। पकता पकता सेद की तरह हो जाएगी, एकदम लिक्विड सी। तब उसको आपने बच्चे को आधी आधी चम्मच चटानी है। दिन में 2-3 बरियाँ। सूखी खांसी हो चाहे दूसरी खांसी हो, सभी तरह की खांसी ठीक हो जाएगी। उसको किसी डब्बे में डाल के और फ्रिज में रख देनी है। तभी खांसी आए तभी आपने चम्मच से निकाली और चाटी, निकाली और चाटी। 3 दिन में खांसी बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये आजमाया हुआ नुस्खा है, आपको मैं सभी को शेयर कर रही हूँ, इसलिए कि मुझे आप सभी बहुत अच्छे लगते हो। दूसरा नुस्खा ये है, मान लो केले है, केले का पौधा का पत्ता है, इतना इतना बड़ा लंबा लग रहा है पत्ता। वो पत्ते ले आओ, ले आके सुखा के धो के छाया में सुखा लो। छाया में सूख जाए उसको इस तरह तवे पर जलाना है। तवे पर जल जाएगी, उसकी राख बन जाएगी। उतनी राख है उतना ही शहद है, अंदर मिला देना। ये दूसरा नुस्खा है, मिला देना है। बच्चा का जोर जोर की खांसी आ रही है, रुक रही नहीं है, कुछ भी हो रही नहीं है, तो ये दिन में 3 बार आधी आधी चमची चटा दो। ये 2 नुस्खे है, आप करोगे तो बिल्कुल है खांसी से छुटकारा हो जाएगा। हम घर में देसी नुस्खा बरतते हैं, दूसरा कभी लेते नहीं। हम हमेशा घर में दवाई बनाए रखते हैं, फ्रिज में अभी पड़ी है, बाजारी वाली कोई नहीं लेते। आप भी यही करके देखो, बिल्कुल ठीक हो जाओ। धन्यवाद जी, आपको मेरा वीडियो देखो।